सो हेलो गाइस, मैं यहाँ पे शूट करने आया था नोरीफूमी एग्जॉस्ट का राइड बाय साउंड टेस्ट। तो मैंने शूट कर लिया है। मैं पोस्ट करने के बाद मेरे को बताना कैसा लग रहा है साउंड, क्योंकि चलाते टाइम तो एकदम बेसी साउंड आ रहा है, एकदम मज़ा ही आ जा रहा है। मतलब इतना डीबी किलर के साथ चला रहा हूँ, विदाउट डीबी किलर नहीं चलाया मैंने। विद डीबी किलर ही इतना बेसी साउंड है ना इस एग्जॉस्ट का। और ये लॉन्ग वाले का है, जो नोरीफूमी का लॉन्ग वाला वर्जन है ना, उसमें ज़्यादा बेस है। एंड जो शॉर्ट वाला वर्जन है उसमें बेस बहुत कम है, उसका साउंड थोड़ा एग्रेसिव है। सो कॉप्स एंड ऑल इंक्वायर कर सकते हैं कि कौन सा एग्जॉस्ट लगा है क्या है। इसमें कुछ इतना समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा है, मतलब स्टॉक जैसा ही आवाज़ है, बस बेस ज़्यादा है बहुत। तो मज़ा आ रहा है, आप चेक कर लो, मेरे को बताना कैसा लग रहा है कमेंट्स में।